हेलो दोस्तों, देखिए बच्चों वाला टॉय गन लेके आया हूँ आप लोगों के लिए। देखिए पिचकारी जैसा शेप को निशाना बना रहा है। देखिए वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके रहना दोस्तों। उससे दूसरा गन है, उसने तोड़ नहीं पाया। मज़ेदार होने वाला है वीडियो। चैनल को सब्सक्राइब करके रहना, ठीक है ना दोस्तों सभी लोग। वाह डेंजर गन, डेंजर हुआ है ना, किसी का काम नहीं है। दूसरा लेके आया ग्राउंड पर में। वो तो प्लास्टिक का गोली भी कर दे उसने। वो तो छेद कर दिया, बना रहे हैं मैं तो छेद